Hello and assalamu alaikum everyone. I hope you all are here today in the best of your health and spirits to celebrate this wonderful evening gifted to us by the very brilliant creative headquarters team and NAPA. And sir, thank you so much for introducing me so generously. I don't think I need to introduce myself any further along those lines of what I do or stand for, because you've said pretty well and pretty enough. So I will now dive right into our topic of discussion for today, which is intersectionality in arts, with a special focus on women, their role, their need, their challenges, and most importantly, the impact of their visibility and leadership in the different sectors of art, especially in Pakistan. With this note, I would like to welcome and introduce our one hell of a panelist lineup we have today with us, starting with the very talented, super candid, and unapologetic Yasra Rizvi. A round of applause for Yasra, and thank you so much, Yasra, for joining us for your time today. Our second panelist is yet another extraordinary woman, Marvi Mazhar. Marvi is a visionary architect and researcher whose work transcends the boundaries of visual culture and spatial advocacy. Thank you, Marvi. Thank you so much for joining us. So last but never the least, we have Haya Fatma Iqbal, who's just too cool to be true apart from being exceptionally solid at her work. So Haya Fatma Iqbal is an Academy and two-time Emmy Award-winning documentary filmmaker. She directs, produces, and shoots documentaries across Pakistan. So let's start with picking their brains with some icebreaker questions. And my first question is a very generic, you know, rhetorical riddle kind of a question, which each one of you can answer one by one. So tell us a little bit about how the journey started for you, where you decided that this is what you want to study or pursue as a career, and then how that journey took a turn towards working on pressing social issues. Like, when did the itch for it start? Was it after you acquired a certain training, or that urge was always there and you chose your particular career path because of that? Like, it's the murgi pehle aaya, anda pehle aaya kind of a question. So Haya, do you want to go first? Or Marvi? Marvi, do you want to, please? मेरे साथ कुछ ये हुआ था कि जब मैं 11th और 12th ग्रेड में थी, तो मुझे सोसाइटी को देख के बहुत गुस्सा आना शुरू हो गया था. वो तो गुस्सा तो अभी भी आता ही है, उससे तो बहुत बड़े हो गए हैं अभी उम्र में भी, लेकिन उस वक्त जो है वो नया नया कुछ ये आइडियाज़ आना शुरू हुए कि ये तो बहुत ही कोई अनजस्ट सोसाइटी है और यहाँ पर क्या हो रहा है. और ये ऑब्वियसली वही वाला टाइम है जब ज़्यादातर लोगों को इनक्रेज किया जाता था कि आप जनरली, मेरे पास इंजीनियरिंग सब्जेक्ट्स है उस वक्त, तो इनकरेज यही होता था कि अगर आप बायोलॉजी में अच्छे हैं तो डॉक्टर बन जाएं, और अगर आप मैथ में अच्छे हैं तो इंजीनियर बन जाएं, और वरना देख लें, मतलब कोई ढंग का काम कर लें. तो उस वक्त जो है मुझे ये आइडिया होना शुरू हुआ कि मुझे लिखने का शौक़ है और मुझे नए लोगों से मिलने का शौक़ है. और मुझे उस वक्त, मैं कुछ इंटर्नशिप्स वगैरह करती थी कॉलेज के ज़माने में, उस वक्त मुझे ये अंदाज़ा हुआ कि मुझे डेस्क पे सिर्फ बैठ के काम करने से भी थोड़ा डर लगता है. और उस वक्त मैं कुछ इस तरह के एक कंक्लूजन पे पहुंची थी एज अ 17-year-old कि मुझे या तो लॉ पढ़ना है या मुझे जर्नलिज्म पढ़ना है. और ऐसा ऐसा करके जब मैंने कुछ और प्रैक्टिस की तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि जर्नलिज्म या मैस कम्युनिकेशन इज़ समथिंग फॉर मी. जब हम उसको पढ़ते गए तो आइडिया होने लगा कि विजुअल मीडियम का ज़्यादा शौक़ है और छोटी ड्यूरेशन से ज़्यादा बड़ी ड्यूरेशन की स्टोरीज बनाने का ज़्यादा शौक है. तो इवेंचुअली स्पेशलाइजेशन वगैरह डॉक्यूमेंट्री में हो गई. लेकिन आई थिंक शौक़ इस बात का पहले नहीं था कि हमें कि डॉक्यूमेंट्रीज बनानी है. शौक़ इस बात का था कि अगर कुछ उलट पुलट हो रहा है आसपास तो उसको थोड़ा सा हाईलाइट किया जाए ऑब्वियसली मीडियम में. हाँ, और ऑब्वियसली जब आपके पास एक्सपीरियंस आता है तो आप सिर्फ उलट पुलट चीज़ों के बारे के पास नहीं जाते, आप ये भी देखते हैं कि अगर कुछ अच्छा हो रहा है तो आप उसको भी एम्पलीफाई करें. सो दैट्स हाउ आई स्टार्टेड ऑल ऑफ इट. बट इन योर केस द अर्ज वाज ऑलवेज देयर टू, या, बिकॉज़ यू वर फ्रस्ट्रेटेड. आई वाज एन एंग्री टीनेजर. ओके, ग्रेट. ओके, यास्रा, डू यू हैव एनीथिंग टू से ऑन दैट, कि आप कहां से आपने शुरू किया और
आपको आपको भी मसला था, या आप बस इस फील्ड में आई तो फिर आप को लोग टाइप कास्ट करने लगे, या आपने खुद सर्टन काइंड ऑफ कैरेक्टर्स करने शुरू किए? आई थिंक ऑर्गेनिकली हमेशा से जो एक चीज़ बनती जा रही थी वो सेल्फ वॉज ऑलवेज देयर, और उसकी अवेयरनेस हमेशा थी कि मैं कौन हूँ, मैं क्या चाहती हूँ, मैं कैसे सोचती हूँ, मुझे दुनिया कैसे नज़र आती है। ये मुझे जब से याद है कुछ भी, तब से याद है कि ये था। तो उसमें शुरू में हर बच्चे की तरह पहले मुझे भी कुछ डॉक्टर बनना था, फिर चार्ट अकाउंटेंट बनना था, क्योंकि पता चला कि उससे आप बहुत पैसे कमा सकते हैं। तो दे वो सब वैसे इवॉल्व हो रहा था, वो सब तो रास्ते आहिस्ता आहिस्ता चलते गए और बनते गए। और ये जो टाइप कास्ट होना भी, या यहाँ स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर्स या मुश्किल कैरेक्टर्स के लिए कास्ट होना भी, आई थिंक इस सब में जो मुसलसल एक चीज़ कंसिस्टेंट है वो अवेयरनेस ऑफ सेल्फ है। तो वो शायद खुद भी पता थी तो अपने इंतखाब बाद भी ऐसे रहे। और जब आपको खुद पता होती है और आपकी आपकी चॉइसेस ऐसी होती हैं, तो सामने बाहर के लोग भी आपको वैसे देख पाते हैं। तो आई वुड से कि मेरा सफ़र तो 25 साल की उम्र तक मेरा कोई इरादा नहीं था कि मैं लिखूंगी या डायरेक्ट करूंगी या एक्टिंग करूंगी। मैं तो बिजनेस स्कूल गई थी, फिर मैं मैथ्स कॉम पढ़ने चली गई। मुझे लगा वो कैमरे सिखाएंगे, लेकिन वो थियोरेटिकल डिग्री थी। मुझे जाके रिसर्च पेपर लिखने पड़ गए, मैंने कहा ये क्या हो गया। सो यू नो लाइक, बट आई गेस इसका एक फ़ायदा रहा, और वो ये रहा कि हमेशा ये पता था कि क्या नहीं करना है। लाइक ये समझ आ जाती थी कि ये नहीं करना, आगे बढ़ जाओ, आगे कुछ और ज़रूर होगा। तो वो क्रॉस करते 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 चीज़ें मैं यहाँ तक पहुँच जाई। So, do you select your roles also with this intuition कि ये नहीं करना है? बस हाँ, कुछ चीज़ें वो नहीं करना पहले तो करके पता चलता था कि ये तो नहीं करना था। तो आई गेस सेल्फ अवेयरनेस एंड जो कि क्लैरिटी लेकर आती है बहुत सारी, लेकिन अक्सर चीज़ें कम उम्री में नहीं पता चल पाती, आपको एक वक्त के बाद ही पता चलती हैं। तो बस उसमें एक करेज टू वॉक अवे, जस्ट गेट अप एंड वॉक अवे फ्रॉम व्हाट इज नॉट वर्किंग फॉर यू। सो नाउ एज नाउ आई लाइक आई स्टिल गेट इन टू सिचुएशंस जहां मैं कहती हूँ कि ओ ये तो नहीं करना था, लेकिन देन यू वॉक अवे। लर्निंग प्रोसेस, बट वो वॉक अवे, वॉकिंग अवे हैज टॉट मी अ लॉट, व्हिच आई कॉन्स्टेंटली फील, स्पेशली एज अ वुमन, इज वेरी इंपॉर्टेंट हमारे खत्ते में, खास करके वॉकिंग अवे में ही सारी गेम है। मुझे ऐसे लगता है कि जब जरूरी हो वॉक अवे करना तो आप वहां पहुंच जाते हैं, फिर आप गलत जगहों से वॉक अवे कर कर करके आप सही जगह पहुंच जाते हैं, ऐसा कुछ ऐसे ही। तो कमिंग टू मारवी नाउ, मारवी आप पहले सवाल का जवाब देंगी जो कि यही था कि पहले पैशन आया टू यू नो वर्क ऑन सोशल कॉजेज, या पहले पढ़ाई कर ली और फिर बाद में इस तरफ चल पड़े? बिकॉज यू नो यू आर एन आर्किटेक्ट एंड यू कम फ्रॉम इंडस वैली स्कूल ऑफ आर्ट, आर्ट एंड आर्किटेक्चर, विच इज़ अ वेरी प्रिविलेज्ड यू नो बैकग्राउंड। और लाइक हम अज्यूम करते हैं कि अच्छा वहाँ से अगर आपने ग्रेजुएट किया तो आप जाके घर डिज़ाइन करेंगे, रेस्टोरेंट्स डिज़ाइन करेंगे, ये इतनी मुश्किल टेरेन पर आप कैसे निकली? तो ये पढ़ने के बाद हुआ या पहले से आपके अंदर भी कोई अर्ज थी ये वाली? Thank you so much, Samaya, for this question. Mm-hmm. I had to respond to this query, and I had to think about like what was the most important part in my life, which I would like to go back to and you know kind of connect the dots. So there are three characters in my life. I feel I owe them a lot. One is a Chacha Baba, who used to come to a house and fix the shelves. अक्सर किताबों की weight से वो झोल जाते थे. You know they used to turn or they get humidity of Karachi and all that. So Chacha Baba Lyari se aate the aur wo mere walid ke patient the. Both my parents are doctor, one passed away, so both were doctors. And this Chacha Baba used to come with this really lovely canvas green bag and always had his pencil in his ear and a inchi tape. And wo aake cheeze hamari fix kar dete the, magar jaate waqt unki pencil aur unki inchi tape was missing.
So I had a ball of a time playing with those two gadgets. And that made me think that I will grow up and become a carpenter. Phir, aisi baat hai, wo to hua nahi. But I wish one had that, like, you know, possibility of becoming a carpenter. So then I was told that you should become an architect by someone I heard. I thought it's a study of ants. And I was like, I'm not interested in science, but architecture is about, you know, then they like, no, but it's about buildings. So then my mother started taking us in the car when we were very young. Wo, मिलाद नबी के टाइम पे पूरे शहर में हरी बत्तियाँ और ये सब बहुत ज़्यादा लगा करती थी उस ज़माने में, स्पेशली क्लिफ्टन ये आपका जो शराय फैसल और ये सब. अब बहुत नेबरहुड बेसिस हो गया है, या यू डोंट सी दोज काइंड ऑफ कलर्स एनी मोर इन द डेवलप्ड पार्ट ऑफ द सिटी, बिकॉज आई फील लाइक यू नो देयर इज आल्सो लाइक अ होल क्लास पॉलिटिक्स अराउंड इट. सो एनी वे वी यूज टू ड्राइव एंड देन माई मदर यूज टू टेक अस अराउंड ऑल दीज ओल्ड नेबरहुड्स. And she used to sing this really irritating, repetitive song, Batiyan re batiyan, dekho re batiyan, batiyan re. And it was going on and on for like 2 hours of that drive. And now when I like, you know, go back to these areas, it just, that's that tune kind of rings back of my mind all the time. And it was a part of like celebrating the city, right? It was in like embracing it from a lens of colors and through looking at the city. And that was always, again, embedded memory in my self process. Third is, of course, whatever I do is not easy. I mean, in terms of like, you know, working with the government, working with the people, public advocacy, bringing cities conversation and negotiation into the mainstream, urban planning, making it part of the conversation, because these two are not divided. Whatever is being built is part of the reflection of the city. So knitting that, all of that possibilities has to be because of the fraternity and the community that you develop. So that community is very important. But to come into that community, I owe it to one of my teachers in my school who gave me my first book in grade 5 on my birthday, Mrs. Rosa. She used to be a like teacher of mine. And that book opened me into the art world. And it talked about, you know, about like how to paint, how to draw, how to sketch. So those were the some of the elements that, you know, made one think about that who you are today is because of this external community who helped you into getting aspirations and thinking about what your professional life will be. And so yeah, I mean, I don't know if I, yeah, so that's what my process of becoming an architect was. And then and everything because else you have been falls exposed into to the community since like a very yeah, and early, then coming so. What you said about Indus Valley. So Indus Valley, yes, it is a privileged university, but there are students coming from, you know, scholarships from different backgrounds. Yes, it has limitations as well, but we were lucky that, you know, there was a conversation was always about outwards, not inwards. True. And even when conceptually when we were thinking about things, it was always to do with outwards. Lens. In my first year of my graduation, I remember when I just recently had graduated, I think 2 mahine hue honge, so I started this Tuesday circles at my garden, like a little small get-togethers with my architect friends. And I had joined Yasmin Lari at that time. So mere paas stories hoti thi bahut zyada, you know, kabhi thatta ki, kabhi yahan ki, kabhi wahan ki. Aur mere doston ki hoti thi, yaar, 4x6 का बाथरूम बनाया है, उसमें हमें टीवी भी फिट करना है, हमें बाथटब भी फिट करना है. सो यू नो लाइक सो इट वाज ऑलवेज अबाउट लाइक हु ब्रॉट द बेस्ट स्टोरी ऑनटू दैट यूजर सर्कल. सो इट्स ऑल यू बिल्ड योर एक्सपीरियंसेस इन आर्ट, इट्स अप टू यू. सो वाज इट लाइक ऑल ऑफ देम वर्सेस यू, लाइक यू नो यू वर द ओनली पर्सन हु वर कमिंग विद दीस? या आई मीन दे वर अर्निंग, आई वाज अर्निंग, सो इट वाज आल्सो लाइक समथिंग लाइक यू नो ऑन द ऑपोजिट एंड. बट या आई हैड लाइक आई थिंक आई हैड मोर स्टोरीज टू शेयर देन दे than them. They were 9 to 5, I wasn't. So, you know, we had that. And so architecture itself became a parameter to think about that how architecture is not just about building. It's a lot more. It's you can develop into interdisciplinary, you know, kind of like infrastructure. It's up to you how you want to expand on it and build upon it. So it's, you know, it's up to you what your experiences call for it. And that leads me to my next question, which is a little bit of like, you know, dissection of art and the medium, like different mediums of art. So can you shed some light on how seriously art can be taken as a medium or agent of change and the power and potential it holds against social injustice?
And it would be great if you guys can provide any knockdown kind of an example or even a lighthearted anecdote about art, especially women's art, changing the course of history in terms of law and policy making on, let's say, government or government level or any other big or small scale institutional level. If you have any stories, maybe Haya Yu through your film or Yastra through her acting. If you have any stories, then just me, apne is tarah ka kaam kiya, jisne koi actual, like, you know, ground level pe policy making, law making change kiyo. Bunyadi taur pe isi cheez ka agent hai art. आर्ट को एंटरटेनमेंट एक बाय प्रोडक्ट है आर्ट का. वेरी ट्रू. मेरे ख्याल में इट इज एन एजेंट ऑफ सोशल चेंज. इट इज ए वे ऑफ मेकिंग पीपल अंडरस्टैंड वेरी डिफिकल्ट थिंग्स इजिली. समटाइम्स स्टिल विद अ लॉट ऑफ डिफिकल्टी. लेकिन मुझे ऐसे लगता है कि ये पूरा प्रोसेस है जो आर्टिस्ट आपके लिए ये काम करता है कि बहुत सारे मुश्किल ख्यालात को, मुश्किल बातों को, सवालात को आसान करके आपके एस्थेटिक्स को प्लीज करते हुए उनका जवाब आप तक पहुंचाता है, आपको समझाता है, आपका ध्यान उस तरफ दिलाता है, आपको डेढ़ घंटा हंसा कर आखिरी पाँच मिनट के मोनोलॉग में एक ऐसी बात बताता है जो कि आपके रवैयों को या माशरती रवैयों को बदलने के लिए अहम है, जिसकी वजह से 100, 200, 300 लोग या बल्कि अब तो जिस दौर में हम रहते हैं मिलियंस ऑफ पीपल थ्रू इंटरनेट एंड वैसे भी थ्रू टेलीविजन, जब वो अगर परफॉर्मिंग आर्ट्स है तो अगर वो ड्रामा या वो फिल्म या वो छोटी वेब सीरीज़ ख़त्म हो जाए उसके बाद भी उनके जहन में वो बात रहे और उनकी शख्सियत में किसी ना किसी किस्म का चेंज लेकर आए, तो एटलीस्ट परफॉर्मिंग आर्ट्स जो कि इस्तेमाल होती हैं बहुत ज़्यादा वो एंटरटेनमेंट पर्पस इज़ वेल और उनका बहुत सारा कमर्शियल वैल्यू भी है और उनका बहुत ज़्यादा प्रेजेंस है इन सोसाइटी, उनका तो मेरे ख्याल में पहला मकसद ही है. लाइक और बहुत सारे आर्ट्स थोड़े फिर नीश हो जाते हैं. लेकिन नैरेटिव मेकिंग स्पेसिफिकली बहुत घर घर तक पहुंचता है. हमारे मुल्क में मुश्किल कवानीन है सेंसर को लेके. बिल्कुल. लोगों को लगता है कि जब इन कवानीन की बात हो रही है तो हम ये बात कर रहे हैं कि कपड़े थोड़े नहीं पहनने दे रहे या सेक्सुअल इंटिमेसी नहीं करने दे रहे. ऐस उन सेंसर की बात नहीं कर रही मैं बात कर रही हूँ सोच के सेंसर की, बात के सेंसर की. तो जब आप बैठते हैं और आपको कहते हैं कि अच्छा ऐसा करो, मज़हब पे कहानी नहीं बनाना, सियासत पे कहानी नहीं बनाना, फलानी चीज़ पे कहानी नहीं बनाना ढंग, तो बहुत सारी चीज़ों का इजाब मना. उसके बावजूद भी पाकिस्तान में इतने सारे सालों में ड्रामा बहुत सारी चीज़ों को हाईलाइट कर चुका है. ना सिर्फ हाईलाइट कर चुका है, लोगों को एक्चुअली अवेयर इस हद तक ज़रूर कर चुका है कि वो आपको बता चुका है कि ये अच्छा नहीं है जो भी कर रहे हो तुम. चाहे वो चाइल्ड लेबर हो, चाहे वो बच्चों के साथ जुल्म, उनके साथ होने वाली ज़ाती के नतायज हों, क्योंकि लॉन्ग फॉर्मेट होता है ना, बहुत एक साथ चलती हैं. तो चाहे वो हो, चाहे विमेन ट्रैफिकिंग हो, चाहे चिल्ड्रन ट्रैफिकिंग हो, चाहे फॉर दैट मैटर बॉन्डेड लेबर, ट्रीटमेंट ऑफ विमेन, एनीथिंग एंड एवरीथिंग अंडर द सन पे ड्रामा. मैं स्पेसिफिकली ड्रामा का लफ्ज इसे इस्तेमाल कर रही हूँ कि पाकिस्तान में सबसे प्रेवलेंट फॉर्म ऑफ नैरेटिव है. इसमें सारी गुफ्तगू हो चुकी है और आप अभी तक जितनी भी प्रोग्रेस, सोशल प्रोग्रेस हुई है हमारे मुल्क में, जिस मुल्क में लोग स्कूल कम जाते हैं, टीवी ज़्यादा देखते हैं, उसमें ड्रामे का जो किरदार है, माइनस द रिसेंट सास बहू ठप्पा दैट इट हैज़ ऑन इट, पीछे 70-72 साल हैं उसके, उसको नहीं निकाल सकते आप. सो इट इज डेफिनेटली टू आंसर दैट क्वेश्चन, यस एंड हाउ, दिस इज हाउ, बिकॉज इट्स इन योर लिविंग रूम्स. कभी कभी ऐसा भी होता है कि कहानी बनाई जाती है किसी चीज़ के ऊपर, सोसाइटल इशू के ऊपर, सोसाइटल चेंज उस इशू, बिहेवियरल चेंज को सजेस्ट कर रही होती है, 90% पब्लिक उसे रिजेक्ट करती है, बुरा मानती है, खतूत लिखे जाते हैं ये क्या बना दिया आपने, ये मगरबी एजेंडा है, ये फलाना आइटम खाना है.
तो आप कहेंगे यार ये तो एक्सेप्ट ही नहीं कर रहे, तो कौन सा चेंज, तो कोई चेंज वेंज नहीं आया. कॉन्वर्सेशन स्टार्ट हो जाती है, बिल्कुल डिस्कोर्स स्टार्ट होता है, डिस्कोर्स स्टार्ट, व्हिच इज वेरी इंपॉर्टेंट. वो बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे यहाँ. तो इस वक्त बहुत सारी चीजों पे गुफ्तगू की पहल करना में हम बहुत पीछे खड़े हैं. गुफ्तगू ही नहीं शुरू हो रही. तो ये काम स्पेसिफिकली जिस काम से मेरा ताल्लुक है, आर्ट की जिस फील्ड से, उसका काम है गुफ्तगू शुरू करना, और वो कर रहा है अपने तई कोशिश. एंड यू सेड इट वेरी नाइसली कि ये वैसी बात है कि मिठाई में दवा इंजेक्ट करके खिला देना किसी को. यस यस, तो दैट्स अ वेरी गुड पॉइंट यू मेड अबाउट चेंज होता कैसे है एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के थ्रू. हया, वुड यू वांट टू शेड एनी लाइट ऑन द सेम क्वेश्चन, छोटा सा जवाब या जो भी? आई थिंक मतलब हमारे माशरे में और हमारे मुल्क में स्पेशली बहुत ट्रेडिशन ही रहा है आर्ट और सोशल चेंज का. मतलब ऐसे शायराना कलाम भी हैं जो हम अभी तक प्रोटेस्ट पे पढ़ते हैं और ज़ोर ज़ोर से गाते हैं. और मतलब रॉक बैंड्स 90s के, जुनून ने एक बहुत फंकी किस्म का गाना एहतसाब पे उस वक्त गाया था, जब नया नया जो है वो एहतसाब का नारा उस वक्त भी लगा था. अभी एल्बम्स थी उनकी तो बड़ी इनकलाबी. हाँ, तो मतलब बड़ा ही एक गेम है बेसिकली सोशल चेंज और आर्ट का, और बहुत पुराना है. बिल्कुल हम बिल्कुल भी कोई नए रेवोल्यूशनरी हम तीनों नहीं है. हमें पहली बार आइडिया नहीं आया ये करने का. हमसे जो हमारे जो बुजुर्ग हैं हमारी रिस्पेक्टिव फील्ड्स में और दूसरी आर्ट फॉर्म में भी, हम सब उनके एक तरह से उनके कंधों पे चढ़ के ही और काम करने की कोशिश कर रहे हैं. डॉक्यूमेंट्री का भी यही सिलसिला है. डॉक्यूमेंट्री का एक तो पाकिस्तान में तो मसला है कि लोगों को लगता है कि डॉक्यूमेंट्री या तो बर्फानी रीच पे बनती है, सही है, और हिंदी डबिंग के साथ, या फिर उनको लगता है कि उसमें सिर्फ रोना धोना होता है और जुल्म की एक दास्तान होती है और बस बेसिकली आप शुरू से लेके आखिर तक रोएंगे और बात वहीं पे ख़त्म हो जाएगी. लेकिन ऑब्वियसली किसी भी फिल्म की तरह नॉन फिक्शन फिल्म मेकिंग, डॉक्यूमेंट्री फिल्म मेकिंग में भी बहुत ज़्यादा फोकस होता है कि कौन से कैरेक्टर्स जो है वो फिल्म में आते हैं, वो क्या बात कहते हैं, आप उन कैरेक्टर्स को आप तीन लोग उन्हीं तीन लोगों को क्यों चुनते हैं कहानी बताने के लिए. तो आप अक्सर इसी लिए चुनते हैं क्योंकि हर डॉक्यूमेंट्री फिल्म के अख्तिताम पे ऐसा नहीं होता कि कोई लाजमी कोई पिटिशन साइन होगी या लाजमी जो है वो आपको वो मसला एग्जिस्ट करना नज़र आना बंद हो जाएगा माशरे में. लेकिन डॉक्यूमेंट्री इनहेरेंटली एक ऐसा मीडियम है, उसकी रूह में ये बात है कि जिन लोगों को आप नहीं जानते, जिस सब कल्चर को आप नहीं जानते, जिस मसले को आप नहीं जानते, डॉक्यूमेंट्री फिल्म हमेशा ये कोशिश करती है कि आपको उन लोगों उन चीज़ों के बारे में थोड़ा सा और पता चल जाए जो खिड़की शायद आप कभी ज़िंदगी में खोल ही नहीं पाए. राइट, चाहे वो पाकिस्तान के अपने डिफरेंट एथनिक कम्युनिटीज़ हों, चाहे रिलीजियस कम्युनिटीज़ हों, चाहे सेक्टेरियन कम्युनिटीज़ हों, चाहे पाकिस्तान के डिफरेंट इतने खत्ते हों. राइट, हम उनको हमेशा कुछ खास नज़र से देखते हैं. हम गिलगित बल्तिस्तान को देखते हैं, हमें होता है बहुत प्यारा है, बहुत खूबसूरत है, सारे कूल लोगों का समर हॉटस्पॉट है. राइट, बट ऐसा नहीं है. मतलब वहाँ पे इस वक्त जो क्लाइमेट चेंज के इंसिडेंट्स हो रहे हैं वो इतने ज़्यादा फ्रीक्वेंट हैं कि वो इवेंचुअली हम सबको तबाह करेंगे. और मारवीत उस पर आजकल काम कर भी रही हैं वैसे भी. तो एक तो ये कि डॉक्यूमेंट्री में अक्सर यही होता है कि कहानी खुद भी सोच को सबसे पहले बदलती है, क्योंकि अक्सर आप ऐसी स्टोरीज चुन रहे होते हैं जिनसे आपका पहले शायद वास्ता ना पढ़ा हो या कम पढ़ा हो. ऐसा भी नहीं है कि किसी को कुछ नहीं पता, लेकिन आप गहराई में जा रहे होते हैं. आपके पास एक लाइसेंस होता है कि आप 35 मिनट में, 90 मिनट में, 72 मिनट में कहानी बता सकते हैं. तो नेचुरली उसमें ज़्यादा नुआंस होगा एक मिनट की न्यूज स्टोरी से ज़्यादा या 30 सेकंड की टिकटॉक से ज़्यादा. आई मीन लेट्स बी रियल. राइट, तो आपको शायद एक बेस नॉलेज न्यूज़ से मिले, बेस नॉलेज इंस्टाग्राम स्टोरीज और टिकटॉक से मिले, लेकिन अगर आपको उसमें छलांग मारनी है किसी कहानी में तो डॉक्यूमेंट्री इज़ अ नाइस मीडियम जिसमें आप काफ़ी गहराई में जा सकते हैं. एक्चुअली मेरे ख्याल में काफ़ी काम का मीडियम है उन लोगों के लिए जिनको नॉन फिक्शन देखने का शौक है. और वो बहुत मुश्किल मीडियम उस तरह उसको देखना मुश्किल काम भी है. मुझे लगता है अच्छा फिक्शन लिखने के लिए भी बहुत जरूरी है कि आप डॉक्यूमेंट्रीज देखें. They're very good source. हम अक्सर जब शूट्स पे होते हैं तो जब हमारा कैमरा ऑफ होता है तब इतनी मजेदार और कभी कभी रिडिकुलस किस्म की चीजें हमारे साथ होती है. हमें होता है तो कैमरा ऑन होता है. एग्जैक्टली, और उस वक्त हमारे अक्सर दोस्त हम कहते हैं कि जब हम फिक्शन फिल्म बनाएंगे तो इसको सीन के तौर पे लिखेंगे. लेकिन उसके अलावा फिल्म्स में मैं एक कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस करना चाहूंगी मुख्तसरन, कि अब पूरी दुनिया में ये थोड़ा अमेरिका और नॉर्थ अमेरिका वाली साइड से कॉन्सेप्ट आया था, लेकिन अब डॉक्यूमेंट्री के पूरे यूनिवर्स में ये बहुत कॉमन एक चीज़ हो गई है. उसको इम्पैक्ट प्रोडक्शन कहते हैं. और इम्पैक्ट प्रोडक्शन ये होती है कि जब आपकी फिल्म को
जब आपकी डॉक्यूमेंट्री आपकी फिल्म रिलीज हो जाए दुनिया में, वो देखने मतलब लोग उसको एक्सेस कर पाएं, चाहे वो किसी स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म पे हो, बाहर तो सिनेमाज में डॉक्यूमेंट्रीज चलती हैं, हमारे यहाँ जो है वो आपको प्राइवेट लिंक लोड करना पड़ता है, ये सब कुछ जब होता है उसके बाद एक पूरा बहुत सी हर डॉक्यूमेंट्री में इम्पैक्ट प्रोडक्शन कैंपेन पॉसिबल नहीं होती, लेकिन बहुत सी डॉक्यूमेंट्रीज में ऐसा होता है कि आप जब वो फिल्म बन जाती है उसके बाद उस वो फिल्म जिस मौजू पे होती है आप उसके बारे में पूरे बड़े बड़े काम करते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक डॉक्यूमेंट्री को प्रोड्यूस की है जिसकी डायरेक्टर शर्मीन उबैद चनोई थी, अ गर्ल इन द रिवर, तो उसके बाद तो एक्चुअली ऑनर किलिंग का लॉ जो है उसमें अमेंडमेंट आई थी और अगेन मैं ये भी कहती चलूँ कि वो अमेंडमेंट जितनी ज्यादा जोरदार अमेंडमेंट हम चाहते थे उतनी ज्यादा जोरदार अमेंडमेंट नहीं आई, तो बेसिकली मतलब लॉ चेंज हो जाता है, आप कभी कभी डिस्प्लेस कम्युनिटीज होती हैं। मैंने एक फिल्म को डायरेक्ट किया है 2 साल पहले जिसमें बदसवात एक इलाका है गिजर डिस्ट्रिक्ट का गिलगित बल्तिस्तान में, तो बदसवात गांव का नाम है, गिजर डिस्ट्रिक्ट है और सूबा गिलगित बल्तिस्तान है, और वहाँ जो फिल्म का नाम है द स्काई इज फार द अर्थ स्टफ, तो उसमें बेसिकली हुआ ये था कि जो इदारा उन लोगों को वो लोग डिस्प्लेस हुए थे, एक ग्लेशियर पड़ा था उनके गांव के पास जिसके बाद 22 गांव के लोग डिस्प्लेस होके कंटेनर्स में रह रहे थे, और वो कंटेनर्स में 1.5 साल से रह रहे थे, और ये ऐसी जगह है जहाँ पे -30 सेल्सियस टेम्परेचर जाता है सर्दियों में, और समहाउ जिन लोगों ने उनको हेल्प किया था कंटेनर्स में एटलीस्ट रखने में, वो ये समझ रहे थे कि बस ठीक है, मसला फ़िलहाल के लिए हल है और 5-6 साल अब इस तरह निकलेंगे। लेकिन जब फिल्म रिलीज हुई और लोगों ने देखी और अथॉरिटीज़ ने देखी तो उन्होंने ये भी देखा कि एक्चुअली मेंटल हेल्थ इम्पैक्ट्स बहुत हो रहे हैं, वो लोग ये कहते हैं कि हम इस झील के पास रहते हैं, बेसिकली ग्लेशियर पटा और गांव पूरा डूब गया और एक झील बन गई, राइट। तो जब वो लोग कहते हैं कि हम इस पहाड़ के ऊपर रहते हैं, जब हम इस झील को रोज़ आना हमारे बच्चे स्कूल जाते हुए देखते हैं तो हमें रोज़ आना हम बाकायदा ट्रिगर होते हैं, वो लोग कहते हैं कि अब बादल हल्के से भी आते हैं तो हमें वो दिन याद आ जाता है, और कोई कहता है हमारी दिल की धड़कन तेज हो रही है, कोई कहता है कि हमें एंजाइटी हो रही है, कोई कहता है हमारे सर में दर्द हो रहा है, तो काफी पीटीएसडी टाइप के सिम्टम्स वो हो रहे हैं। तो वो फिल्म रिलीज हुई, हम समझ रहे थे कि लोग शोर मचाएंगे, लेकिन वो फिल्म अथॉरिटीज ने देखी और उन्होंने खामोशी से ऐलान किया कि वो 22 गाँव अब एक और जगह पे जाएंगे जहाँ पर एक नया गाँव, बेसिकली गाँव एक तरह से एक नया गाँव डिजाइन होगा और उसके अंदर घर जो है वो बनाए जाएंगे जिसमें ये लोग जाएंगे, और वो एक ऐसा जोन है जहाँ साइंटिफिकली एटलीस्ट ये लग रहा है कि नेचुरल डिजास्टर्स नहीं आएंगे। तो इस तरह के काम भी होते हैं जब फिल्म खत्म हो जाती है, उसके बाद भी आप साइड पे और ये तुक्के की बात है, कभी तुक्का लगता है कभी नहीं लगता है, और कुछ फिल्म होती है जैसे सोच बदलने के लिए बनाई जाती है, हर फिल्म के बाद आप एक मेजरेबल इम्पैक्ट नहीं क्रिएट कर सकते, ये एक थोड़ी अनफेयर आस्क भी है। आई जस्ट वांटेड टू ऐड ऑन लाइक देयर इज नो प्रैक्टिस विदाउट स्पेशली इन द आर्ट फ्रेटर्निटी कि आप आर्ट एंड सोशल चेंज को सेपरेट कर सकें, ये बाज़े तौर पे अमूमन साथ साथ ही चलती है, इसकी कोई ये नहीं वो एक आप डिफाइन लाइन नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं बताने के लिए कि मैंने जो ये अभी काम किया है ये एडवोकेसी बेस्ड नहीं है या ये कोई सोशल चेंज इम्पैक्ट नहीं है, वो कोई ना कोई सोच के ऊपर इम्पैक्ट डाल रहा है, वो आपको सोचने को मजबूर कर रहा है। Architecture world may be there is a very significant part where we cannot do without the link to the art. Maine ek paper likha tha jiska naam tha archivism, where I wanted to merge architecture and activism together. You have the right to question the material that's being given to you to build and what impact it leaves on a family or on a built environment when you are sharing in a neighborhood. Isolated living कि मैं अगेंस्ट हूँ, बहुत खिलाफ हूँ कि गेटेड कम्युनिटीज़ में जब सिर्फ आप अपने घर की चार दीवारी के बारे में सोचते हैं, क्योंकि दीवार दो नहीं बनती, एक दीवार ज़रूर दूसरे दीवार के साथ मतलब दूसरे घर के साथ कंबाइंड होती है, इसका मतलब ये हो गया कि लिविंग रिलेशनशिप आपके शेयर्ड हो गए, जब कोई भी शेयर्ड चीज़ लिवेबल सिटीज़ में कहलाई जाती हैं ऑटोमेटिकली वो इम्पैक्ट छोड़ती है, एंड इधर आपको यू हैव टू थिंक अबाउट आइडियाज़ हाउ टू लिव in a inclusive mannerism. So in my project where I'm just going to highlight a project which was a Pursukoon project, Noorjahan Bilgrami ne wo initiate kiya tha Pursukoon Karachi ke naam se, aur unhone different khataon mein nexus banaye the ek apni team ke saath, art community puri milke un logon ne koi 5-6 sites liye the shehar mein,
उसमें से रेलवे स्टेशन मेरे पास आया था. तो रेलवे स्टेशन अमूमन तो एक हेरिटेज बिल्डिंग है जहाँ पे हमने काम किया था, मगर हमने उसको एज अ बिल्ट एनवायरनमेंट या आर्किटेक्चरली नहीं देखा था. वी मर्ज्ड इट विद द आर्ट फ्रेटर्निटी, वी स्क्रीन्ड फिल्म्स ऑन इट, वी हैड कैप टू ओपन अ पॉपअप म्यूजियम ओवर देयर, वी यूज्ड देयर ओरल हिस्ट्रीज ऑन द पार्टीशन एंड वी मेड पीपल लिसन टू देम. द मोस्ट स्टोरीज वर लिसन्ड बाय द कूलीज ओवर देयर, बिकॉज रेल सिर्फ दिन में चार दफ़ा आती है या छः दफ़ा आती है, कुछ वीकेंड पे छः दफ़ा आती है, वरना अमूमन दिन में चार दफ़ा आती है. उसके बाद 40-40 मिनट या दो दो घंटे के लिए कूली फारिग बैठे होते हैं, एंड उस टाइम वो जाके उस पॉपअप म्यूजियम को इस्तेमाल करते थे. वी स्टडीड दैट हाउ पब्लिक स्पेसेस नीड दिस काइंड ऑफ इंटरवेंशंस. विदाउट दोज इंटरवेंशंस यू कांट एक्टिवेट अ पब्लिक स्पेस. दिस इज यू नो बहुत आसान तरीका होता है कि ट्रक आर्ट बनवा लिया या दीवारों को पेंट करवा लिया. एक्टिव इंटरवेंशंस की जरूरत होती है, एंड दैट कम्स फ्रॉम डिफरेंट डायस्पोरास, डिफरेंट स्ट्रीम ऑफ थिंकिंग, एंड वन ऑफ देम वी डिड परफॉर्मेंस, वी डिड कवाली, वी डिड फिल्म स्क्रीनिंग, वी डिड फोटोग्राफी एग्जीबिशन, एंड एवरी माय गोल वाज टू ब्रिंग इन एवरी 3 months ऑफ इम्पैक्ट, लाइक अ डिफरेंट टाइप ऑफ एक्सपीरियंस, एंड दैट ब्रॉट पीपल इन, एंड दे ऑल्सो सॉ दैट द बिल्डिंग वॉज बींग रिहैबिलिटेटेड. 3 महीने में इतना हुआ था, अगले 3 महीने में इतना चेंज आया. सो कम्युनिटी एंड ओनरशिप पार्टिसिपेशन केम इनटू इट. सो दैट वाज दैट काइंड ऑफ एन एडवोकेसी दैट पीपल फेल्ट क्लोजर टू द प्रोजेक्ट. हम क्या करते हैं, हम फीता ऑब्सेस्ड लोग हैं. बिल्डिंग स्क्रीन के पीछे छुपा के बना के दे दी और कटवा दिया रिबन. उसके बाद देन वी फॉरगेट द सस्टेनेबिलिटी लैक्स. दीज आर सम की बज़वर्ड्स दैट वी यूज. ओ हाउ डू वी मेंटेन अ बिल्डिंग, ओ हाउ डू वी डू सस्टेनेबिलिटी प्लानिंग फॉर इट. This all comes when, if I bring you every 2 months into my project and I say 15th ki tarikh ko har 2 mahine baad aapne idhar aana hai, aap apne paas wo likh lenge aur aap aayenge. Aur ye hua hai jisme humne ye kiya, and it's been a very successful prototype, and that has led to many other such interesting case studies where I used to be a whistleblower for heritage. Now the people living next doors have now become part of Twitter fraternity. Brilliant. So, you know, these kind of changes happen when you connect people to that kind of an advocacy. And then change aata hai. Social change kisi bhi na kisi level par zarur wazeh taur par aata hai. It's just that how you knit the narrative together. It leads me to my next question, which shouldn't even be a question, that why women are more needed in any sector of art or any other work field. But I'd still ask this to unpack some interesting perspectives related to our core nature as women, as emotionally intelligent and emotionally more receptive humans who are better equipped of showing, accepting and normalizing vulnerability and feelings, which I think is a very important tool in understanding the nuances of oppression and injustice on different levels. और इमोशनल वैल्यू के अलावा भी वो कौन सी स्ट्रेंथ्स हैं जो मेजरली औरतें एक वर्क एनवायरनमेंट में लेके आती हैं. हूएवर वांट्स टू गो एट इट फर्स्ट प्लीज. आई जस्ट कनेक्टेड टू व्हाट आई जस्ट सेड राइट नाउ, बट आई थिंक दिस क्वेश्चन शुडंट इवन एग्जिस्ट. आई नो द वुमेन शुड जस्ट टेक ओवर. आई फील लाइक दे ऑलवेज इट सीम्स लाइक विद द लास्ट केस स्टडीज दैट दे डू मच बेटर. फॉर पाकिस्तान चौक, आई मीन दिस इज करना है जवाब के थ्रू, तो ये जवाब देनी चाहिए. मैं आपको कह देती हूं कि जब हम पाकिस्तान चौक कर रहे थे, बिकॉज़ इट्स इंटरकनेक्टेड टू रेलवे, एंड देन यू नो ऑफ कोर्स माय कलीग्स एंड माय पीयर्स विल टॉक बेटर ऑन गिविंग मोर एग्जांपल्स, बट पाकिस्तान चौक जब हमने बनाया था तो उसमें हमने एक मोहल्ला साजी का काम किया था, जिसमें हमने मोहल्ला साजी, मोहल्लाबाजी, आप जो उसको वर्ड यूज कर लें, ये हमने बोरो किया था कॉइन कामिल खान मुमताज से. ही यूज दिस टर्म इन ओल्ड सिटी टू हाउ टू नेगोशिएट. And I'll tell you, the when we kind of like were working towards Pakistan Chowk's rehabilitation, we only had a women's team somehow. And after we were done fixing the structure, the apartment ki aunties came down and they were like, now we our kids are playing here, and we made them the in charge. Humne ek invisible chabi unko di, kyunki gate to tha nahi. I don't believe in gates and fencing, so maine unko एक इनविजिबल चाबी दी और मैंने कहा ये चौक आप संभालें. आप कैसे भी संभालेंगी, बस हम आपके साथ हैं, हम संडेज को यहाँ आया करेंगे, मगर हफ्ते में पूरा आपने काम करना है. दे वाटर्ड बेटर बिकॉज उनका ग्रे वाटर, जितना भी वेस्ट वाटर होता था वो संभालती थी, वो नीचे लेकर आती थी कनस्तरों में शाम में, वो उनको पौधों को पानी देती थी,
वो बच्चों को वहाँ पे जब वो साइकिलिंग करते थे वो लोग बैठ के वो फैमिली देखा करती थी. जब कोई चीज़ वहाँ टूट जाती थी दे वर द फर्स्ट वंस टू ट्वीट अस एंड नॉट ट्वीट अस बट एसएमएस अस. एंड द ओवरऑल मेंटेनेंस एंड मैकेनिज्म वर अबाउट दीज वुमेन हु ऑन द डे टाइम वर वॉचिंग इट फ्रॉम द गैलरीज एंड द इवनिंग दे फिजिकली टुक केयर ऑफ इट. सो आई फील लाइक दैट शुड बी द प्रोग्रामिंग ऑफ द सिटी दैट दे शुड टेक केयर through their different windows and lenses to take care of the city. Zabardast. Do you want to add anything yes. to it? I think we are running. ये जो हम तीनों ही काम करते हैं, for example, और इसके अलावा और बहुत सारे लोग बहुत से काम करते हैं, चाहे architecture है, चाहे documentary making है, चाहे लिखना है, चाहे acting करना है, चाहे direct करना है. ये सब मुझे लगता है कि anthropology है, एक तरह की history writing है. हम अपने दौर की history अपनी crafts के through लिख रहे हैं और ऐसे ही होता आया है हमेशा. हम पुरानी इमारतों से, पुरानी राहदारियों से, टाउन प्लानिंग से, मैगजीन्स, रिसाले, जर्नल्स, फिर जब से डॉक्यूमेंट्रीज या हमारी फिल्में या सब आना शुरू हुआ, इन सब से जानते आए हैं कि किस दौर में कैसे जिया जाता था या लोग कैसे होते थे. भी मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ कि आप में से कितने लोग बैंक की ब्रांच जाते हुए उलझते हैं. हाल में हम सब बचते हैं कि हमें बैंक जाना पड़े और इसीलिए जाना हम बचते हैं क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे आदमी होते हैं जो अपनी मर्जी से प्रोफेशन चूज करके नहीं आए हुए होते और वो लिटरली इस प्रेशर में आए हुए होते हैं कि उनको रोज़ आना, मतलब अपने घर के लिए प्रोवाइड करना है. तो उनकी जिम्मेदारी और उनके काम पर तो हम बिल्कुल, मतलब कोई क्रिटिक नहीं हो रही और उनका कोई मजाक नहीं उड़ाया जा रहा. लेकिन आई थिंक पेट्रियार्की का जो सौदा है उसमें घपला ये है कि आदमियों को बहुत से काम मजबूरन करने पड़ते हैं और औरतों को अपनी मर्जी के काम करने के लिए भी ज़्यादा लड़ना पड़ता है. तो जब वो लड़के आती हैं तो वो ज़्यादा स्पिरिट के साथ काम करती हैं और आपको बहुत सी चीज़ों में बहुत सारे आदमी काम करते हुए नज़र आते हैं और उनमें से कुछ होते हैं जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी होते हैं, लेकिन बहुत सारे होते हैं जहाँ पर बेसिकली वो उसको एक ब्रेड विनिंग के लिए वो काम कर रहे होते हैं, मजबूरन कर रहे होते हैं. और अक्सर उनको, मतलब उनको तो एक्चुअली बेसिकली मसला ये है कि औरतों से तो किसी को कोई तवक्को ही नहीं है. बिल्कुल. औरतों का काम है बड़ा होना और शादी करना. चाहे आप गरीब हों, चाहे आप मिडिल इनकम हों, चाहे आप अमीर हों, आप एलीट हों, आपका काम है कि आप बेसिकली एक उस सोशल इकोनॉमिक क्लास के हिसाब से आप एक बहु मटीरियल, मतलब हों. हाँ, काबिल और ओपिनियनेटेड औरत, राय रखने वाली औरत, सिर्फ बातों की हद तक अच्छी हो. आप अगर आप एलीट हैं तो आप ठीक है, आप मतलब आप थोड़े कपड़े जो है वो वेस्टर्न पहन सकते हैं. वरना ये कि सबको एक बैलेंस चाहिए होता है कि समझदार भी हो लेकिन जब मियां घर से बाहर जा रहे हो तो आयतन कुर्सी भी पढ़ के फूक ले लेकिन बच्चों की भी परवरिश अच्छी कर ले. राइट. तो एक मीन स्ट्रॉन्ग औरत सबको चाहिए होती है लेकिन बेसिकली एक्सपेक्टेशन कोई नहीं होती. इसलिए आप देख लेना कि आर्ट स्कूल, फैशन स्कूल, इवन आर्किटेक्चर स्कूल, परहैप्स आपको बहुत ज़्यादा उन फील्ड्स में औरतें पढ़ती भी नज़र आती हैं जहाँ पर बेसिकली आदमियों को इससे नहीं भेजा जाता कि तुम क्या कमाओगे. राइट. विच मीन्स अभी ये एक बेसिक सर्वे है, आप अपने इर्द गिर्द, इट्स अ क्वालिटेटिव सर्वे, आप खुद देख लें कि आपको इसलिए मतलब हम तो अपने, मैं तो अपने मुल्क की बात कर रही हूँ तो इंडिया की तरफ तो नहीं देख सकते, वो चांद पे पहुंच गए, लेट्स नॉट इवन कंपेयर. तो बात ये है कि आदमियों पे बहुत अलग तरह का प्रेशर है, उनको हमेशा उन फील्ड्स में डालने की कोशिश की जाती है वालदैन की तरफ से, बड़ों की तरफ से, जिनसे एक्सपेक्टेशन हो. वो जो आपने सीए वाली बात की थी कि भाई आप कमाएं बिकॉज यू हैव टू टेक केयर ऑफ फैमिलीज ऑफ एल्डर्स एंड यंगर पीपल एंड स्पाउसेस एंड एवरीथिंग, तो वो बहुत सी चीज़ें मजबूरन कर रहे हैं. और औरतों को अपनी छोटी छोटी मर्जी के काम करने के लिए भी 13-14 साल की उम्र से, मतलब कर्फ्यू की फाइट से लेके हर चीज़ की लड़ाई लड़नी पड़ती है. तो यू सी मोर फाइटर वुमेन अराउंड. वो एक्चुअली वो जो शिकवा है कि वो तो 5 बजे तक काम करती हैं फिर वो उठ जाती हैं, वो 5 बजे तक अपना काम अच्छी तरह से ख़त्म करके उठती हैं. पता नहीं आदमी क्यों 8-9 बजे तक लेट सिटिंग्स कर रहे होते हैं जस्ट टू प्रूव अ पॉइंट टू द बॉस, और बॉस भी घर से पता नहीं तंग होते हैं. सो आई फील लाइक, आई मीन अब क्यों नहीं, मतलब ये इसमें कोई प्रूफ करने को तो कुछ रह नहीं गया कि औरतें क्यों ज़्यादा होनी चाहिए. और हम बिल्कुल एक्सटर्मिनेट नहीं करना चाहते आदमियों को, मतलब वो भी, मतलब वो भी ज़रूरी है, वो भी आधे हैं. बैंक सिनेरियो जहाँ पे मर्द ज़्यादा होते हैं और आप वहाँ जाने से बोल्ड मैन,
बोर्ड मैन तो उसकी बड़ी जो मैं वैल्यू की बात करी थी कि औरतें और क्या वैल्यू ऐड करती हैं इमोशनल वैल्यू के अलावा या हार्डवर्क के अलावा या बेहतर काम के अलावा, ये बच्चे काफ़ी सवाल करके जो कि थोड़ा सा पढ़ने में लंबा सवाल है लेकिन इसका जवाब शायद इतना मुश्किल ना हो, जो अभी आप हया ने जो बात की इट वॉज़ वेरी रेलिवेंट कि आर्ट की जो फील्ड है और आर्ट के जो इदारे हैं और जो इंस्टीट्यूशन हैं दे आर हैविली पॉपुलेटेड विद फीमेल यू नो नंबर्स, और लेकिन आपको फिर एक उसके अंदर भी डिस्पैरिटी नज़र आएगी. फॉर एग्ज़ाम्पल टेक्सटाइल डिज़ाइन इंटीरियर डिज़ाइन और फैशन डिज़ाइन और हाँ ये वाले जो इदारे हैं और इवन फाइन आर्ट टू अ ग्रेट एक्सटेंट फॉर दैट मैटर, यहाँ पे लोगों को इतना मसला नहीं होता लड़कियों को भेजने के लिए बिकॉज जो जनरल नोशन है इन तमाम डिपार्टमेंट्स का वो ये है कि ये पढ़ के लड़कियाँ जो है वो होम बाउंड जॉब भी उनकी होंगी, घर बैठ के पेंट करेंगी और इसमें इनको बहुत ज़्यादा फीमेल एजेंसी प्रैक्टिस करने की कोई डिमांड नहीं होगी. इन कंपैरिजन टू यू नो फील्ड्स लाइक मीडिया सच एज एक्टिंग, फिल्म मेकिंग, डॉक्यूमेंट्री मेकिंग, डांसिंग एंड इवन आर्किटेक्चर, बिकॉज ये फील्ड जॉब्स हैं और ये दे डिमांड मोर पर्सनल एजेंसी एंड फ्रीडम एज आई सेड. तो इसके बारे में अगर हम इसको थोड़ा सा डिसेक्ट करें कि या सवाल नहीं डिसेक्ट कर दिया कुछ आप इस पर ऐड करना चाहेंगे कि ये क्यों है या ये है तो क्या इसके अंदर लाइक एक वाज़े फ़र्क है कि पेंट करना इज़ एक्सेप्टेबल कमरे में बैठ के क्योंकि ओ वो ड्राइंग रूम सजाएगी घर ही अच्छा होगा उससे जाए इसके कि वो डांसिंग में जाएगी और एक्टिंग में जाएगी जो भी चीज सोशल कॉन्स्ट्रक्ट में फिट हो रही हो एक्सेप्टेंस है ना उसकी. अगर आप घर पे कोई होम बिजनेस शुरू कर दें और घर भी संभाल लें और एक्स्ट्रा कैश भी आ रहा हो नथिंग लाइक इट, कोई नहीं मना करेगा आपको इस पे. अगर आप घर से केटरिंग शुरू कर दें फॉर दैट मैटर और कहें मैं बाहर नहीं निकलूंगी और मैं सारे दिन बच्चे भी देखूंगी, मैं घर के भी कोई काम डिस्टर्ब नहीं होंगे, किसी को कोई इतराज नहीं होगा. औरत का पैसे कमाना अगर उनकी कॉन्स्ट्रक्ट में फिट हो रहा है या कोई भी काम करना तो कोई मजा का नहीं, दे आर कंप्लायंट टू ऑल द अदर. लेकिन अगर वो काम वो अपने घर में भी डांस करके वीडियो बना रही है तो फिर तो वो तो डांसर नाचने वाली बन गई ना. बिल्कुल. तो कॉन्स्ट्रक्ट से कॉन्स्ट्रक्ट डिसाइड कर रहा है. जो डांस सिखाने वाली है अगर वो किसी बच्चों को सिखा रही है वो बच्चे घर आ रहे हैं सो इट्स ओके, बट कोई चीज वो बाहर कर रही है परफॉर्मेंस कर रही है तो वो गलत है. ड्रामा की भी है या स्क्रिप्ट राइटिंग की भी है. स्क्रिप्ट अगर अच्छी खासी ऐसी सेफ लिखेगी जिसमें कोई मसला नहीं है तो ठीक है. हाँ. जैसे ही कोई सवाल होगा या कोई ब्लास्फेमी की बात होगी या कोई होगी ये क्या कर दिया क्या लिख दिया. तो अच्छा विद दिस नोट आई वुड टेक अ बैक सीट एंड लेट द ऑडियंस आस्क यू नो क्वेश्चंस जो भी उनको हमारे अमेजिंग पैनलिस्ट ग्रुप से सवाल करने हैं. आपने मेल डोमिनेटेड स्पेसेस की बात की और मेल डोमिनेटेड वर्किंग स्पेसेस की बात की, तो उस हवाले से मुझे पूछना था कि ऐसी सिचुएशंस में आप किस तरह से जो है वो वो क्या आपका बिहेवियर होता है या क्या एक्शंस होते हैं या क्या स्ट्रेटजी होती है जिसमें आप मेक श्योर कर सके कि आपकी बात जो है वो रखी जाए. और क्योंकि बहुत सी दफ़ा ऐसा होता है कि रूम में जो है वो हो सकता है कि आप अकेली औरत हो या बहुत कम हो रिप्रेजेंटेशन या आप अकेली औरत हो जो इस तरह से सोच रही है जो थोड़ा सा अलग कर रही है, तो उसमें जो है वो अगेंस्ट द फ्लो जाना उसके लिए जो है वो क्या स्ट्रेटजीज यूज करती हैं या क्या आपके एक्शंस होते हैं या कैसा बिहेवियर होता है. तेरे जवाब पर मोस्ट वेलकम. यार देखो आई मीन थैंक्स रियान फॉर द क्वेश्चन. आई वुड से दैट इट्स द एटीट्यूड एंड इट्स द वे लाइक यू नो वी बीन इट्स लाइक अ पुशबैक सिचुएशन राइट. सो ऑल आवर व्हाटएवर एक्सपीरियंस इन professional life has been it's been about standing against and eventually you kind of make your way through and you do things. So and that also has its privilege. So there is yes. that attachment to it that maybe we are the confident women or we have that system in our brain that we can work it out.
But then if my cousin is going with me, she'll always say, aap mere saath chale. So when I see his movement, there's always this nervousness around, because then, you know, the attitude or the relationship of working with an environment like this doesn't exist. So I don't know what would be the incredibly correct answer for this, but it's also, is the other person in front of you is there for services, and you're going in a space where the person is giving you, you know, you're going in a bank, you're going in a buying a ticket at a train station. जब मैं रेलवे स्टेशन काम कर रही थी तो सबसे ज्यादा प्रॉब्लम्स मुझे वहाँ आए थे कि जब मैं अकेली वहाँ खड़ी रहती थी और काम करवा रही होती थी, पब्लिक अंदर बाहर हो रही होती थी, पुशबैक बहुत होता था, धक्का धाकी ये वो, बट समहाउ वन वर्क्ड अराउंड स्पेस मेकिंग. कॉरिडोर से गुजरना बिना टकराए इज इम्पॉसिबल, राइट? सो हाउ डू यू पुट योर बॉडी इन अ, व्हेनेवर आई वेयर अ कुर्ता आई नेवर वेयर अ दुपट्टा. So there were these kind of, you know, standalone kind of things also, which came as a very significant privilege. But keeping your body intact and not takraak, agar kabhi ek aad dafa dhakka laga to pata chal gaya ki acha bhai ye wo time aa gaya hai, idhar ab nahi khade ho sakte hain, side pe ho jaye, ya fir agar takraye to kaise wapas body turn karke, you know, ek nazar dekh li ki yaar ye kya hai, zaruri tha takrana. So things like that, there's a constant आँखों में negotiating. You're always doing that. It's a very sad thing that we have to keep our guards on all the time. All the time. It's nothing to be proud of. जैसे हम लोग अक्सर pride बहुत लेते हैं, we are strong, we are, you know, we are मर्द मार and this and that. In an ideal world, we didn't have to be that. We didn't have to. This is a daily hustle. You know, you don't have to. It's only when you take a break from the city and you go somewhere and you realize, यार वॉकिंग भी कितना आसान, कितनी आसान चीज है, और ये भी हमारे पास राइट नहीं है. एक कंटेस्टेड फुटपाथ जो मैं हमेशा अभी भी शहर के लिए खोती हूँ, एक हमारे पास फुटपाथ नहीं है चलने को शहर में, उसमें भी हम टकरा के कभी गधा गाड़ी यहाँ से आ रहा है तो कभी बस यहाँ से आ रही है. मेरी सबसे आई ओपनिंग स्टोरी ये थी कि जब मैं पाकिस्तान चौक कर रही थी तो उन दिनों में मुझे वहां पर खड़ा होना बहुत पड़ता था. तो बस जो अभी तो रेड बस और ये पिंक बसेस आई हैं तो ये प्रॉपर तरीके से रुकती हैं और इनका जो प्लेटफॉर्म है वो इतना है, कोई 1.5 फुट ऊपर है रोड से. जो दूसरी बसेस हैं 20 नंबर बस और वो 2.5-3 फुट ऊंचा है रोड से. तो उस टाइम मैंने पहले देखा कि वो, और वो रुकती कोई 3 सेकंड है, उसमें जो चढ़ा तो चढ़ा, नहीं चढ़ा. अब औरतें नहीं चढ़ सकती इतना आसानी से, और वहाँ पर ज़्यादातर माइनॉरिटी पॉपुलेशन भी है, साड़ी भी पहन के आई हुई होती हैं माइयाँ बाइयाँ जो कि चढ़ना चाहती हैं, वो नहीं रुकती बस उनके लिए. My worst was, observation was, ke, I wish, you know, someone makes a story on this, Bona khada hua tha. And usko 5 second mein conductor ne haath diya hai, jhool ke andar pheka hai, aur wo andar gaya hai. Theek hai? Aur ye uske saath roz hota hai. So, you know, that kind of hustle is also there, specially abled visibility which are not visible. Indeed. You know, so all these things matter in the city. How do you work it out? Unfortunately, is hustle. I have about a 25 to 30 years of experience as a working woman. So, my question to you is a little different. The whole conversation is happening here. That working woman, means you are working women. Bahar society, how many challenges are you getting? How difficult is it? Let's talk inside. Are all working women empowered inside their homes? मैं आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल बताती हूँ. बीइंग अ डॉक्टर, जनरली डॉक्टर कपल्स होते हैं, मियाँ बीवी दोनों डॉक्टर्स हैं. बहुत अच्छा किया एक शौहर ने कि बीवी को भी डॉक्टर से शादी की, क्योंकि वो भी नौकरी करती है, वो भी अच्छा कमाती है, नाइट ड्यूटीज भी उसको करने देता है, सब कुछ है. मगर जब वो कमा के लाती है तो वो सब जॉइंट सेविंग होती है, और जॉइंट सेविंग में ऐसा होता है कि हाँ हम तो फैमिली के लिए है ना सब कुछ, फिर उसमें गाड़ी कौन सी खरीदनी है ये मियाँ की मर्जी से होती है, प्लॉट कौन सा खरीदना है ये मियाँ के नाम पे होता है, घर भी मियाँ के नाम पे बन जाता है. जब वो 60 साल की हो जाती है औरत, रिटायर हो जाती है, उसकी सारी सेविंग्स मियाँ के नाम पे होती हैं, घर मियाँ के नाम पे होता है, फिर जब सब कुछ होने के बाद फिर ये वर्किंग वूमेन एम्पावर्ड वूमेन कहाँ से हुई? बिल्कुल, आई मीन दैट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट क्वेरी, एंड वी कीप हियरिंग दैट फ्रॉम आवर यू नो आंट्स, जिनने बेचारे जिन्हें यही किया है. एग्जैक्टली आपकी एक स्टोरी माई आंट इज गोइंग थ्रू राइट नाउ, हु इक्वली पुट मनी इन टू एज अ सेविंग्स अकाउंट एंड एवरीथिंग वॉज टेकन अवे, और इफ द पार्टनर फेल इल तो वो सारे पैसे उसकी हेल्थ में चले जाते हैं. देर इज नो डिविजन ऑफ थिंकिंग ऑफ के दो इंसानों की भी हेल्थ खराब हो सकती है, तो इसका डिविजन क्या होना चाहिए? So yeah, I mean I totally agree with you. There's a, I mean there could have been a fourth panelist talking about the domestic issues.
तो मार्वी इसका सोल्यूशन क्या होना चाहिए? सोच पे ही आती है. बहुत अमीर आदमी की बीवी भी जो खुद पैसे कमाना रही हो लेकिन उसको सब खरीदने की इजाजत है, वो उसका पैसा जैसे चाहे खर्च करे, उसके बावजूद भी उसे उस दायरा कार में रहना पड़ता है जो आदमी का बनाया हुआ. She may have material, but assets and like, तो चाहे वो उसके अपने कमाए हुए पैसे हैं चाहे नहीं है, उसके बावजूद एक चीज को पूरा ऑलराउंडेड बदला जाता है ना. ये इतनी किस्तों में एम्पावरमेंट नहीं होती. इसके साथ फिर और चीजों को भी बदलना होगा, जेंडर रोल्स को भी रिकंसिडर करना होगा. मैरिटल कॉन्ट्रैक्ट के बीच में भी जरूरी नहीं है कि हर कोई 1902 का छपा हुआ प्रोग्राम ही फॉलो करता रहे. इसका हालांकि सलूशन बड़ा सिंपल है. जो मारे ने सवाल किया है कि कमा वो भी रही है लेकिन होता नहीं है. बैंक अकाउंट सेपरेट शुरू से. मेरा तो इस पे सबको लाइक सबको मैं ये एडवोकेट करती हूं. I'm itching to say this and I will say it. Please. What is the biggest flaw? Is our inheritance law. Is the biggest flaw. It's a scam. क्या हमारी दो टांगे और दो पैर दो हाथ नहीं है? ये हमें 1/4 क्या है ये? I mean, भाई के पास जाता है किस वजह से? इक्वल शेयर होना चाहिए ना सब चीजें. माँ बाप का ख्याल तो बेटियां ही सबसे ज्यादा कर रही होती हैं एंड में. सो आई मीन इट्स सच अ फ्लॉ. यस प्लीज. नहीं बिल्कुल एब्सोल्युटली करेक्ट. यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट. एब्सोल्युटली. एंड इन हेरिटेज आर्किटेक्चुरल वर्ल्ड राइट नाउ यास्मीन दारी इज वर्किंग ऑन जीरो कार्बन फुटप्रिंट हाउसिंग स्कीम with women entrepreneurship program. Her architecture will collapse if the women entrepreneurship program doesn't work. So there have been, I mean, this is completely like off the thing what I'm talking about, but imagine ki our architecture built environment mein bhi women empowerment ki kitni zarurat hai. I wanted to ask, you guys are already, you know, established and we talked about ke ladna padta hai, kisi ne bhi kuch bhi karna hai uske liye ladna padta hai, and then we talked about privilege. But regardless of those things, I wanted to ask what internal thought patterns or what internal things you guys have adopted to keep going. Aur wo phir regardless of all of these issues or jo challenges logon ko face karne padte hain, ghar se nikalte saath hi face karne padte hain, what are those things all of us can adopt jisse we can keep moving forward? आई थिंक एक तो ये है कि भाई वॉट कीप्स इज गोइंग का मतलब ये ऑब्वियसली नहीं है कि हमारे लो डेज या बैड डेज या सैड डेज नहीं आते हैं, राइट? मतलब हम भी बंद कमरे में रोते होते हैं. ऐसा इतने स्ट्रांग भी नहीं है हम कि ये दफना गए. मैं इनफैक्ट स्ट्रांग है इसीलिए शायद रोते भी हैं खुल के. लेकिन मुझे तो पर्सनली याद आती है बात जो हमारी एक बहुत ज़बरदस्त ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट और लॉयर हैं हिना जिलानी, जो कि आसमा जहांगीर की बहन भी हैं. एक दफ़ा मेरी उनसे एक ही दफ़ा मुलाकात हुई और मैंने उनसे पूछा था कि भई आप इतने दहाइयों से ये काम कर रही हैं और काम हल नहीं होता हुआ नज़र आ रहा, मुश्किल होता जा रहा है, और आप जो है वो हुकूक की लड़ाई कर रही हैं सारे, आपका भी मुश्किल काम कर रही हैं, तो आप हाउ डू यू कीप गोइंग एक्चुअली. और उनका ये जवाब था कि उनका ये कहना था कि देखो वी डोंट हैव द लग्जरी ऑफ बीइंग पेसिमिस्टिक. और ये मेरे लिए बहुत एक माइंड बॉगलिंग बात थी शुरू में, क्योंकि हमें लगता है कि ऑप्टिमिज्म एक लग्जरी है, ऑप्टिमिज्म एक प्रिविलेज है. ऑब्वियसली कुछ लोगों के लिए है भी, लेकिन उनके दुनिया को देखने का ये तरीका था कि भाई हिम्मत हारना जो है ये भी एक लग्जरी की बात है. आपके पास ऑप्शन नहीं है इस मुल्क में. उनका ये कहना था कि इस मुल्क में आपके पास ऑप्शन नहीं है कि आप हाथ पे हाथ रख के बैठे हैं, आपको मतलब लड़ना ही है. सभी लड़ रहे हैं, आदमी भी लड़ रहे हैं, औरतें भी लड़ रही हैं, मतलब और आजकल तो जो हालात हैं एवरी वन इज हसलिंग हार्ड, नॉट जस्ट इन इकोनॉमिक टर्म्स बट इन एनी वे. तो मुझे तो ये लगता है कि भाई आपके पास ऑप्शन इस खत्ते में, इस जगह पे, इस बॉर्डर के अंदर तो वैसे ही कोई ऑप्शन ही नहीं है कि आप रुकें. आप सही है, आप ब्रेक ले सकते हैं, यू कैन लाई लो फॉर अ वाइल, आप 15 दिन सांस ले लें, लेकिन 16वें दिन आपको वापस मैदान में आना है. क्योंकि क्या होगा अगर आप सब जो मुख्तलिफ काम करते हैं घर के अंदर रह के, घर के बाहर रह के, मर्द हों, औरत हों, ट्रांस पर्सन हों, जो भी हों, आप नहीं करेंगे तो जो जो इतना सा ऊपर जा रहा है सीन वो भी नीचे हो जाएगा.
तो क्या कोई ऑप्शन नहीं है और Yeah, just to, you know, have an extension of that answer is that every day one has to wake up with a goal, or not even a goal, but wake up with a saying that it's a new day, and you have to cover things that you are working on by keeping yourself going. Jo sabse takeaway advice jo main apne aap ko roz deti hu is that what we've gone through working for those old bones who never made space, we, this generation, would like to make space for the next one and create more allies and collaborations. Rather than working for, we would rather work with. And that's the kind of ideology, at least in my, what I hear from our group of people who are the same age, Lagbat, who are creating that kind of space making in the city. So, as you said, the newcomers, like what would that be? I mean, for that would be that make more space, make more, generate. देखें पत्थर उठाएंगे ना अंदर से बहुत ज़्यादा 100 problems निकलती हैं and that's why I guess our field is, be it like topic wise, making films, making top, writing research, writing script. There's so much to cover on daily basis, and there is so many things that one needs to. मैं अगर एक कोई चीज़ उठाती हूँ तो उसमें सब टेक्स्ट कोई 50 points निकल आते हैं and everything is not our duty. What we can do is we can build upon a base, and everybody can build upon it, and that allyship and that teamwork needs to take place. So it's more this time's generation should only think about how to team up with. Okay, on this note, I mean, as much as I'm loving this conversation, I think Marvi also has to leave, and your questions have been answered, I think, very amazingly, and I completely agree. असल में देयर इज अ परफॉर्मेंस आफ्टर दिस एंड द परफॉर्मर इज वेटिंग एंड वी हैव टू लीव द स्टेज आई रियली विश दैट दिस कुड गो लॉन्गर बिकॉज मजा बहुत आ रहा है मुझे और अभी ऐसा लग रहा है कि स्टार्ट हुआ था एंड लाइक यू नो देयर सो मेनी मोर थिंग्स टू अनपैक बट मे बी सम अदर डे थैंक यू सो मच एवरीवन फॉर लिसनिंग एन अमेजिंग ऑडियंस एंड थैंक यू सो मच मारवी हया एंड यात्रा इट वाज वंडरफुल